हाइड्रालिन सिरप पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बड़ा इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट है। ये 4 चीज़ें आपको क्या फ़ायदे देती हैं और किन-किन तकालीफ में आपको रिलीफ़ फ़राहम कर सांस की नालियों को खोल के इसकी तंगी को दूर करके आपको सांस लेने में आसानी फ़राहम करता है। गले की खरखराहट या ख़ारिश से आराम देना, बलगम को ख़ारिज करने में मदद देता है। नुकसानात में आपको नज़र का धुंधलापन, आपको नींद आ सकती है। 2 साल से बड़े बच्चों में आप आधे से लेके 1 चम्मच अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल एंड फेसबुक पेज पर। आज की इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे हाइड्रालिन सिरप। तो हाइड्रालिन सिरप पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। बड़ा इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट है। तो इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इसके फ़ायदे क्या हैं, क्या-क्या नुकसानात हैं, तरीका इस्तेमाल क्या है, किन-किन तकालीफ में इस्तेमाल किया जाता है। इस वीडियो में आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल हुसैन फार्मासिस्ट को सब्सक्राइब कर दें और साथ में लगे बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। अब आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले बात की जाए तो हाइड्रालिन सिरप को सर्ल कंपनी बना रही है। कीमत इसकी 139 रुपीज है। इसमें फार्मूलेशन कौन सी शामिल है, तो इसमें सबसे पहले अमाइनोफाइलिन, इसके बाद डाइफिन हाइड्रामीन, इसके बाद अमोनियम क्लोराइड और आखिर में मिंथोल इसमें शामिल है। ये 4 चीजें आपको क्या फायदे देती हैं और किन किन तकालीफ में आपको रिलीफ फराहम कर सकती हैं। तो सबसे पहले अमाइनोफाइलिन दरअसल एक ब्रोंकोडाइलेटर है। ब्रोंकोडाइलेटर का काम होता है सांस की नालियों को खोलना, यानी कि अगर आपको किसी वजह से सांस की नालियों में तंगी हो जाती है, स्वेलिंग हो जाती है, तो इस सूरत में आपको इस सांस की नालियों को खोल के इसकी तंगी को दूर करके आपको सांस लेने में आसानी फराहम करता है। उसके बाद डाइफिन हाइड्रामीन बेसिकली एक एंटी एलर्जी या एंटी हिस्टामिन, ये नज़ला ज़ुकाम, छींके आना, आंखों से पानी बहना, नाक से पानी बहना या नाक का बंद होना, इन अलामात में आपको रिलीफ देगा। अमोनियम क्लोराइड का काम होता है आपकी बलगम या रेशा को खारिज करना, बाहर निकालना। उसके बाद आ जाता है मिंथोल। बड़ी जबरदस्त चीज है। ये अक्सर आपके टूथपेस्ट में ऐड किया जाता है, मुख्तलिफ दवाइयों में भी इसको ऐड किया जाता है। बड़ा इफेक्टिव रिजल्ट है। आपको इसके बहुत से फायदे हैं, जिनमें बंद नाक का खोलना, सांस लेने में आसानी पैदा करना, गले की खरखराहट या खारिश से आराम देना, छींकों में आराम देना, यानी कि कॉमन कोल्ड की जो अलामात होती हैं उसमें भी काफी हद तक रिलीफ देता है आपको। इसके अलावा बलगम को खारिज करने में मदद देता है, गले की खराश को दूर करता है। अक्सर आपको गले में सोजिश हो जाती है तो इसमें दर्द को भी रिलीफ देता है और इसकी खराश या इसकी सोजिश को भी काफी कम करता है। ये सारे इसके फायदे हैं, यानी कि अस्थमा की वजह से होने वाली खांसी, रेशा की अलामात को बेहतर करने के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है। बलगमी खांसी में इस्तेमाल किया जाता है। छाती से अगर आपको आवाजें आती हैं जो कि अस्थमा या ब्रोंकोस्पेज्म में, इसमें इसका इस्तेमाल करवाया जाता है। नाक के बहने में, छींके आना, सांस के मुख्तलिफ मसाइल, गले की खराश या गले में खारिश, एलर्जी की अलामात में इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है। ये सारे इसके इस्तेमाल हैं जो आपको बताए हैं। अब बात की जाए इसके साइड इफेक्ट्स, इसके नुकसानात में आपको नजर का धुंधलापन, आपको नींद आ सकती है, गनूदगी हो सकती है, उल्टी मतली की कैफियत हो सकती है, सर चकरा सकता है, चक्कर आ सकते हैं, मुंह का खुश्क होना, ये आपको चीजें हो सकती हैं। तो आपने इस्तेमाल करना है। अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो ड्राइविंग करते हुए थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए, क्योंकि गनूदगी और चक्कर हो सकते हैं। तो ड्राइविंग एहतियात के साथ करें। इस सिरप के तरीका इस्तेमाल की बात करें तो 2 साल से कम उम्र बच्चों और हामला खवातीन में इसका इस्तेमाल नहीं करवाना चाहिए। इसके अमूमी खुराक में आपको बता देता हूँ कि 2 साल से बड़े बच्चों में आप आधे से लेके 1 चम्मच दिन में हर 6 घंटे बाद इस्तेमाल कर सकते हैं, और बड़ों में 2-2 चम्मच सुबह, 2 दोपहर और 2 शाम भी इसका इस्तेमाल करवाया जा सकता है, या जिस तरह से आपके डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करें। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी हाइड्रालिन सिरप के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बआसानी पहुंच सके। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।